नमस्कार, मैं सीमा न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें आपके मोबाइल पर। सबसे पहले हेडलाइन। सिंधी विकास समिति की ओर से चेटीचंद महोत्सव पखवाड़े के तहत मंगलवार सुबह आना सागर चौपाटी से झूलेलाल मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया। शहर में झूलेलाल महोत्सव के तहत सिंधी समुदाय द्वारा विभिन्न कार्यक्रम आयोजित करवाए जा रहे हैं। इसी क्रम में मंगलवार को सिंधी बोली समिति वैशाली नगर की ओर से आनासागर चौपाटी से झूलेलाल मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया, जिसमें सिंधी समाज के बच्चों, महिलाओं, बुजुर्गों और सभी वर्ग के लोगों ने अपनी भागीदारी दर्ज करवाई। आज सिंधु बोली विकास समिति की ओर से एक मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया है। इस दौड़ का उद्देश्य सिंधी बच्चों को सिंधी भाषा की जानकारी देना, सिंधी संस्कृति के बारे में बताना और अन्य सिंधी जो हैं उनके लिए बताना है। इस दौड़ में हमारे बच्चे, बुजुर्ग सभी लोग शामिल हुए। इसका मेन उद्देश्य यही था कि भाई सिंधी जो बच्चे हैं उनको सिंधी सिखाई जाए। हम आज इसके बाद जो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड आएंगे उनको प्राइज़ दिए जाएंगे और बाकी सभी बच्चों को सर्टिफिकेट वितरित किए जाएंगे। कौन-कौन मुख्य अतिथि रहा है? इसमें मुख्य अतिथि संत स्वरूपदास जी, दादा फतनदास जी, संत राजूराम जी थे और प्रशासनिक सेवा के सुरेश सिंधी साहब भी रहे और अन्य पदाधिकारी, सभी संस्थाओं के पदाधिकारी और आपका नाम? मैं MT वाधवानी, सचिव सिंधी बोली विकास समिति एवं कार्यक्रम संयोजक। शराबी बेटे ने पिता को मौत के घाट उतारा और मां को किया घायल, शराब के पैसे नहीं देने के कारण। केकड़ी निवासी हरिनारायण ने आदतन शराबी था। शराब के पैसे के लिए पिता से कहा, नहीं देने पर उधारदार तलवार से पिता की गर्दन काटी, मां को घायल कर दिया। पिता दुर्गालाल की मृत्यु हो गई। शराबी की मां का इलाज जारी है। पुलिस ने हरिनारायण को हिरासत में लिया। पुलिस कर रही है मामले की तहकीकात। केकड़ी वो राजपुरा रोड पे रहते हैं। हरिनारायण मेरा भाई है। वो उसने मेरे पिताजी पे और माँ पे हमला किया था तलवार से, तो गर्दन काट दी, यहाँ से काट दिया। किसके काटा गर्दन? पापा की। क्या नाम है पापा का? पापा का दुर्गालाल तेली। और मम्मी का? मम्मी का संतरा लाल। अच्छा, मम्मी को भी चोट है? इस बात को लेकर वो पैसे मांगता था दारू पीने के लिए। कुछ नहीं करता था? कुछ काम धंधा नहीं करता था। अच्छा, आए दिन करता था क्या? आया दिन 10-5 दिन में कभी किसको तोड़ता था, कभी किसको तोड़ता था। पैसे मांगता था। पुलिस को कोई सूचना दी आपने? है? पुलिस को भी बताइए जान के? पुलिस में भी 1-2 बार पहले भी रिपोर्ट की थी। एक बार तो पहले पैसे नहीं दिया था, टंकी पे चढ़ के कूदने चल गया, तुम्हारे माथे में रहूंगा, वैसे। कैसे वार करा? तलवार से। तलवार से। तुम्हारी मम्मी क्या भर्ती है? मम्मी भर्ती है। पापा की डेथ हो गई? पापा की डेथ हो गई। पुलिस आई है ना? हाँ, पोस्टमार्टम करा लो। पोस्टमार्टम करा। क्या नाम भाई का? भाई को हिरासत में ले लिया क्या पुलिस से? ले लिया। क्या नाम है आपका भाई का? हरिनारायण। आपसे बड़ा भाई क्या? हाँ, बड़ा भाई। और आप क्या लगते हो? मैं छोटा भाई हूँ। आपका नाम? रोहित साहू। नगर में धूमधाम से निकाली गणगौर की सवारी।
अजमेर के सेंट पॉल स्कूल के एडमिशन फॉर्म नहीं मिलने के कारण अभिभावकों का फूटा गुस्सा। स्कूल प्रशासन के खिलाफ फूटा अभिभावकों का गुस्सा। 2 मई को सेंट पॉल सीनियर सेकेंडरी स्कूल में फार्म नहीं देने पर कई अभिभावकों ने नाराजगी जताई। चक्कर लगाने के बाद भी वीआईपी लोगों को फार्म दिया गया। अभिभावकों का आरोप है कि स्कूल प्रशासन ने उन्हें 2 महीने तक इधर उधर घुमाया और आखिरकार फार्म नहीं मिला। उनके साथ आए कुछ लोगों को फार्म देते समय उनका भी प्रवेश हो गया। अभिभावक करवाना था एचकेजी क्लास के अंदर। पिछले 1.5 से 2 महीने के अंतराल में सर स्कूल में 50 बार फ़ोन कर लिया, 10 बार करीब विज़िट कर लिया सर स्कूल के अंदर, लेकिन यहाँ पर एक भी बार हमेशा एडमिशन फॉर्म के लिए टालते रहे। आ जाइएगा, 2 दिन बाद आना, 4 दिन बाद आना। अभी तक जब तक ये मार्च के लास्ट वीक में आना, मार्च के लास्ट वीक में भी आके सर मैं पता करके गया हूँ खुद पर्सनली। आप चाहें स्कूल का रजिस्टर जो यहाँ पर ऑफिस में गार्ड के पास में रहता है उससे आप मेरी एंट्री हो रखी वहाँ चेक करवा सकते हैं। और मैं ही नहीं सर, मेरे साथ में कई पेरेंट्स थे, कई बार पिछले 1.5-2 महीने से स्कूल में चक्कर लगा रहे हैं। एडमिशन के लिए मना कर दिया कि फॉर्म नहीं मिल रहा है, आप लोग 2 तारीख को आना, 4 तारीख को आना। कई पेरेंट्स कल भी आए थे, उनको आज के लिए कहा गया। और सर जब आज यहाँ पर आए हैं तो यहाँ पे सारे पेरेंट्स को मना कर दिया कि सीट वैकेंट नहीं है, इसलिए जो है आपको एडमिशन फॉर्म नहीं मिलेगा। लेकिन कई पेरेंट्स जो सर फीस जमा करवाने आए थे उनसे मैंने बात करी तो सर बाद में पता चला कि उनके भी बच्चे एचकेजी में एडमिशन के लिए आए थे और उनका तो एडमिशन हो चुका है सर। 15-16 तारीख को वो लोग फॉर्म लेकर के गए थे, फॉर्म सबमिशन हो गया, उन बच्चों का एग्जाम हो गया। ऐसे में क्या कहना चाहते हो सर? ऐसे में यही कहना चाहते हैं कि अगर सर स्कूल प्रशासन अगर नहीं बता सकता है कि उनके पास सीट वैकेंट नहीं है तो वो इतने सारे पेरेंट्स को बार बार क्यों घुमा रहा है सर? आप देख सकते हैं गर्मी कैसी हो रही है, आने जाने में पेट्रोल लगता है। कई पेरेंट्स दूर दूर से आ रहे हैं सर स्कूल में एडमिशन के लिए पता करने के लिए। अगर आपके पास सीट वैकेंट नहीं है आप मना कर देना सर पेरेंट्स को, इतना परेशान क्यों कर रहे हैं बार बार? स्कूल प्रशासन में ऑफिस स्टाफ से बात करी, प्रिंसिपल सर के पास बात करी, किसी के पास संतोषजनक जवाब नहीं। भवदीप सोलंकी बुलवाया था एडमिशन फॉर्म के लिए, लेकिन एडमिशन फॉर्म 31 को नहीं दिया। उसके बाद इन लोगों ने कहा कि 5 तारीख को आप आइएगा, 5 तारीख को आपको फॉर्म मिलेगा। आज हम लोग आए हैं तो ये लोग बिल्कुल मना कर रहे हैं, कह रहे हैं वैकेंसी खाली नहीं है। तो अब हम लोग कहाँ जाएँ, क्या करें? कौन सी क्लास में एडमिशन? सर हम 1st क्लास के लिए आए थे। 1st क्लास में एडमिशन करवाना था अपने बच्चे को। कोई बातचीत हुई? कोई हम लोग गए अंदर, उनको हमने बोला कि 1st क्लास का है फॉर्म दीजिए, तो इन लोगों ने बिल्कुल मना कर दिया कि कोई वैकेंसी खाली नहीं है, आप लोग अभी जाइए यहाँ से। और बड़ी बदतमीजी से बात कर रहे हैं। कौन सी स्कूल है? सर सेंट पॉल स्कूल। ठीक, आपका नाम? त्रिलोक नाम है। क्षेत्र में वीडियो वायरल होने से धार्मिक भावनाओं को भड़काने का मामला सामने आया। धार्मिक भावनाओं को भड़काने का मामला 3 साल पहले दरगाह क्षेत्र में निकाली वाहन रैली को वर्तमान का बताकर किया जा रहा है। वायरल वीडियो के वायरल होने पर कल एक वीडियो जो है वो वायरल हो रहा था जिसमें कि दरगाह के आगे से कुछ नारे लगाते हुए लोग निकल रहे थे और उसको बताया जा रहा था कि ये अभी का वीडियो है जो भी भेजा गया है। इस बारे में सत्यता यही है कि इस समय इस तरह की कोई भी घटना नहीं हुई है और इस तरह के कोई भी लोग यहाँ से नहीं निकले हैं और कुछ लोगों के द्वारा इसको फेक वीडियो को वायरल किया जा रहा है। पुलिस ने उसको इस स्थिति को क्लियर किया है और इसका पता करके जो भी इसमें संबंधित है वो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कोई धार्मिक भावनाओं को भड़काया गया इससे? नहीं, उनका लिखने का तरीका ऐसा था। धार्मिक भावनाओं को भड़काने की बात तो अभी सामने आएगी जैसे और इन्वेस्टिगेशन होएगी तो, लेकिन जो पुरानी घटना को एक नया रूप देकर करने की कोशिश की जा रही थी तो वो फेक वीडियो है और उससे सतर्क करें, वो उससे कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं हो। गणेश गुआड़ी गणेश मंदिर में चोरों ने चौथी बार बनाया मंदिर को निशाना। चोर ले गए दान पात्र की पेटी। पुलिस कर रही है मामले की जांच। स्कूल का ताला तोड़कर सामान चोरी। अजमेर शहर में सक्रिय शातिर चोरों ने कृष्णगंज थाना क्षेत्र गणेश मंदिर में चोरी की वारदात को अंजाम दिया, जिनमें गणेश गुआड़ी स्थित गणेश मंदिर से दान पात्र चोरी कर ले गए। कल रात को 2 से 3 के बीच में ये मंदिर के ताले तोड़े गए। इसमें दान पेटी के अंदर जो भी राशि थी वो चोरी हुई। इससे पहले 3 बार मंदिर के ताले तोड़े गए हैं। ये तो शिकायत हमने किशनगंज थाने में करी है, मुकदमा दर्ज रिपोर्ट दर्ज कराई है। और क्या क्या चोरी हुआ है? बस इसमें जो राशि थी वो ले गए। 3 बार पहले जो पेटी लगी थी वो भी ले गए चोर। और एक तरह से गणेश मंदिर पर तो आतंक सा हो रखा है कि ये चौथी बार मंदिर के ताले तोड़ के दान पेटी ले गए। ये दान पात्र की पेटी कब खोली जाती है? ये महीने में 1.5 महीने में खोलते हैं हम लोग। लगभग कितना? इसमें लगभग 4 से 5 हज़ार रुपये पेमेंट होगा जी। और कोई जेवरात वगैरह कुछ चोरी हुआ? नहीं, ऐसा जेवरात वगैरह तो कुछ चोरी नहीं हुआ, बस ये दान पेटी का नुकसान हुआ है और ताले का तोड़ कर ये लेके गए।
शिकायत दे दी आपने? हाँ, हमने थाने में शिकायत दे दी है, कौन से थाने में? किशनगंज थाने में। क्या मंदिर के ताले तोड़ा गया या बाहर से? हाँ, बाहर से ताला तोड़ा। ठीक, आपका नाम? गणेश भक्त, मुकेश सिंह राठौड़, वार्ड 76। किशनगंज थाना क्षेत्र सरकारी विद्यालय से चोरों ने पुस्तकालय में रखा सामान और पीने के पानी की टोटियां भी चोरी कर ले गए। अजमेर शहर में लगातार चोरी की वारदातें चोरों द्वारा अंजाम दी जा रही है और चोर शहर में लगातार सूने मकान और दुकानों को निशाना बना रहे हैं। अब तो चोरों ने दुकान और घरों को छोड़ सरकारी स्कूलों को भी अपना निशाना बनाना शुरू कर दिया है। बिल्कुल, ये राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय रातीडांग अजमेर है। वार्ड नंबर 80 में ये गवर्नमेंट का स्कूल है। मेरा नाम संजीव जायसवाल है। मैं यहाँ पर प्रधानाध्यापक पद पर कार्य कर रहा हूँ। जैसा कि आपको पता ही है, कल जब हम 2 दिन की छुट्टी के बाद स्कूल में आए हैं, तब स्कूल के अंदर हमारा जो बच्चों के बैठने का कमरा है, उसका ताला आरी से कटा हुआ मिला और उसके अंदर सारा सामान अस्त व्यस्त था। उसके साथ ही इस कमरे में जहाँ हम खड़े हैं, ये बच्चों का एक्टिविटी और लाइब्रेरी रूम है। इसके अंदर भी पिछले साल दिसंबर 2021 में यहाँ से कुछ सामान बच्चों का चोरी हुआ है। उसकी भी हमने रिपोर्ट पूर्व में किशनगंज थाना में नोट करा दी हुई थी। उसकी कार्रवाई हुई है, लेकिन सामान आज तक हमको वापस से जब्त नहीं किया गया है उनके द्वारा। उसमें मुख्यतः हमारे बच्चों के जो ऑडियो सिस्टम है, जो हम उत्सव पर बच्चों को माइक्रोफोन है, एम्पलीफायर मशीन है, स्टैंड है, माइक है और कुछ बच्चों की जो स्टेशनरी एक्टिविटी की हैं, वो सब सामान यहाँ से गायब हुआ है। सर, कल की तारीख में और कल की तारीख के अंदर यहाँ पर पीछे बच्चों की जो प्याऊ है, वहाँ पर हमने शुक्रवार को ही नए नल लगवा के उसकी रिपेयर करवाई थी। जेएलएन अस्पताल में नर्सिंग कर्मियों द्वारा कोविड काल में काम कर रहे नर्सिंग कर्मियों को हटाने के कारण काली पट्टी बांधकर जताया विरोध। कोविड-19 महामारी के दौरान राज्य के सरकारी अस्पतालों में कोरोना मरीजों की इलाज में सहायता करने के लिए संविदा पर रखे गए नर्सिंग कर्मियों को राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा 30 मार्च 2022 को सदन में बजट पेश करते समय हटाए जाने पर निर्णय सुनाने के बाद नर्सिंग कर्मियों में रोष व्याप्त हो गया। राजस्थान में राजस्थान नर्सिंग एसोसिएशन के बैनर तले कोरोना टाइम में कोरोना से निजात पाने के लिए राजस्थान सरकार ने अल्प वेतन में संविदा पर नर्सिंग कर्मचारियों को लिया था, जिनका बहुत ही अल्प वेतन था, 7,900 रुपये पर लिया था। और उन कर्मचारियों ने कोविड को ध्यान में रखते हुए और देश को ध्यान में रखते हुए देश हित में रात दिन मेहनत करके उन लोगों ने कोरोना के मरीजों की सेवा की। आज 30 मार्च 2022 को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत साहब ने बजट सत्र में उन कोविड हेल्थ सहायक नर्सेज कर्मचारी, संविदा कर्मचारियों की सेवाएं स्वतः समाप्त कर दी गई, जिससे लगभग 28,000 कोविड हेल्थ सहायक अपनी रोजी रोटी से बेघर हो गए हैं तथा उनके बेरोजगार हो गए हैं, जिससे उनके परिवार के लालन पालन का बहुत ही बड़ा संकट आया हुआ है। पूरे राजस्थान में आज काली पट्टी बांधकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। अगर जल्दी ही राजस्थान सरकार उन कोविड हेल्थ सहायक तथा संविदा कर्मचारी, अन्य यूटीबी कर्मचारी जो लगे हुए थे, उनको हटा दिया है, अगर पुनः बहाली नहीं की गई और आगामी वर्षों में अति शीघ्र उनको नियमित नहीं किया गया, तो पूरे राजस्थान की नर्सेज उग्र आंदोलन करेगी, जिसकी समस्त जिम्मेदारी राजस्थान सरकार की होगी। कितने कर्मचारी होंगे ऐसे? कोविड हेल्थ सहायक लगभग राजस्थान में 28,000 कर्मचारी हैं, जिनको 7,900 वेतन दे रहे हैं, जबकि यूटीबी या संविदा कर्मचारी जो नर्सिंग का जो ग्रेड पे होता है, उसके अकॉर्डिंग संविदा पर 26,500 रुपये मूल वेतन होता है, लेकिन उन्होंने देश हित में 7,900 में सेवा दी। मैं गंगा शरण जाटव, जिला अध्यक्ष राजस्थान नर्सेज एसोसिएशन, जिला शाखा अजमेर। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी। यूट्यूब न्यूज चैनल को अभी लाइक और सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए।